Myself, CA Fenil Shah, a faculty at Navkar Institute, dealing with the subject of corporate and economic laws since last 10 years. The subject corporate and economic laws, as you friends know up, is made up of two parts. The very first is corporate law and the second is economic laws. In that also, corporate law is made up of two parts. One is the company law and the another is the securities law. And today, friends, we are going to discuss the topic that is companies incorporated outside India, that is chapter 9 as per the institute module. Friends, normally, aaj tak humne jo bhi provisions dekhe, Indian Companies Act ke, wo sare Indian Companies Act ke provisions Indian companies ke upar applicable the. Main kya kehna chahta hu Indian companies ke madhyam se, yani ki jo company Indian Companies Act ke tahat incorporate ki gayi ho. Yes friends, I'm talking of companies incorporated under section 2 subsection 20. But friends, aaj hum ek interesting cheez padhne ja rahe hain. Aise kuch company law ke pravdhanon ko hum samajhne ja rahe hain jinko hum applicable karte hain even un companies ke upar jo Indian Companies Act ke mutabik nahi bani. Friends, so it's very interesting ki hum kya karne ja rahe hain. Company bani hai India ke bahar, par uske bavajood un bahar bani hui companies mein se kuch companies ke upar hum Indian Companies Act ke kuch provisions ko applicable karne ja rahe hain. Yes friends, we are now going to discuss the provisions with respect to companies incorporated outside India. Friends, आप जानते हो कि normally कोई भी chapter जब होता है, तो हम उसको logically समझने के लिए कुछ structural parts में break कर देते हैं। तो आइए friends एक नजरिया लेते हैं इस chapter को किन-किन parts में break किया गया है। The very first part will be the basic concepts, यानी उसके अंदर हम foreign company के related कुछ basic concepts को ध्यान में लेंगे। दूसरा part आएगा compliances के related। कि अगर कोई बाहर बनी हुई कंपनी अगर फॉरेन कंपनी है तो उसको कौन-कौन से कंप्लायंसेस का पालन करना होगा उसके ऊपर भी हम ध्यान रखेंगे एंड तीसरा इज अगर एक फॉरेन की कंपनी इंडिया में सिक्योरिटीज इश्यू करती है तो दैट कैन नॉट बी शेयर्स फ्रेंड्स हम बाद में ये डिटेल में देखेंगे कि क्यों उन्हें आईडीआर कहा जाता है बट दैट विल बी आईडीआर मींस दो द इश्यूअर कंपनी इज फॉरेन द सिक्योरिटी व्हिच इज इश्यूड बाय दैट विल बी डिनोमिनेटेड इन इंडिया on Indian stock exchange in Indian currency and that's how it is known as IDRs. Certain provisions with respect to IDRs. So, is tarike se friends, hum is pure chapter ko, right, chapter maane to, is pure provisions ko, teen parts mein break kar rahe. The very first is basic concept, the second is compliances, and the third is issue of IDRs. And friends, so, आप जानते हो कि हम कोई भी चैप्टर होता है उसे हम अलग-अलग पार्ट्स में ब्रेक करते हैं तो फर्स्ट पार्ट विल बी द बेसिक कॉन्सेप्ट्स जिसके अंदर फ्रेंड्स हम देखेंगे कि व्हाट विल बी द लीगल फ्रेमवर्क देन व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द फॉरेन कंपनी गिवन इन द एक्ट व्हिच आर द सेलिएंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टू बी नोटेड विद रिस्पेक्ट टू दैट एंड द नेक्स्ट विल बी सेक्शन 379 Second, we are going to see is compliances, which are required to be done by a foreign company. And the third, if the company issues IDR. Now, let us friends fastly move to first part, that is the basic part. And in that, we are going to see the legal framework. Now, friends, let me again and again and again explain you that what we mean to say by the legal framework. लीगल फ्रेमवर्क का मतलब ये होता है कि आप जो कॉन्सेप्ट को समझने जा रहे हो उन कॉन्सेप्ट के ऊपर कंपनीज एक्ट 2013 की कौन-कौन सी चीजें एप्लीकेबल है बिकॉज़ आप जानते हो एक्ट एप्लीकेबल होता है रूल्स एप्लीकेबल होता है एंड कई-कई चैप्टर्स में तो हमने देखा था कि स्केड्यूल्स भी एप्लीकेबल होते थे एंड कई-कई जगह पे हमने फ्रेंड्स इतना इंटरप्ले इतना कोरिलेशन किया था कि हम पढ़ रहे कंपनीज एक्ट पर उसके साथ-साथ हम और भी चीजों को ऐड करते थे तो ये फ्रेंड्स फॉरेन कंपनीज के रिलेटेड व्हाट इज द लीगल फ्रेमवर्क आइए एक नजर डालते हैं उसके ऊपर कंपनीज एक्ट जो चैप्टर्स से बना हुआ है उनमें से चैप्टर 22 इज एप्लीकेबल टू फॉरेन कंपनी सेकंड एज यू कैन सी दैट चैप्टर 22 इज मेड अप ऑफ सेक्शन 379 टू 393 एंड सपोर्टेड टू दिस एक्ट देयर आर रूल्स दैट इज कंपनीज रजिस्ट्रेशन ऑफ फॉरेन कंपनीज
2014 वाले रूल्स। ये तीनों चीजों को मिला जुला के हम पढ़ेंगे कि फॉरेन कंपनी के ऊपर कौन कौन से इंडियन कंपनीज एक्ट के प्रावधान एप्लीकेबल हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं दूसरी चीज से, दैट इज द डेफिनेशन ऑफ फॉरेन कंपनी। एज फ्रेंड्स यू कैन वेरी वेल सी द डेफिनेशन ऑफ फॉरेन कंपनी इज गिवन इन सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 ऑफ द एक्ट। फ्रेंड लेट मी रिमाइंड यू, कंपनी इज डिफाइंड अंडर सेक्शन 2 सबसेक्शन 20। सिमिलरली फॉरेन कंपनी इज डिफाइंड अंडर सेक्शन 2 सबसेक्शन 42। नाउ हाउ वी ट्रीट दिस फॉरेन कंपनी, आपको एग्जाम में जो पूछे जाने वाले क्वेश्चंस है उसमें से सबसे पहला बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप ऑफ क्वेश्चंस या सबसे लगातार जो पूछे जाने वाले क्वेश्चंस है उनमें से यही है कि वो लोग एक सिचुएशन देते हैं, हम फिर वो भी देखते हैं, वो एक सिचुएशन देते हैं और उसमें से आपको क्या करना है, आपको डिसाइड करना है दैट पॉइंट ऑफ जंक्चर दैट वेदर द सिचुएशन ऑफ अ कंपनी गिवन इज फॉरेन कंपनी और नॉट। जब आपके समक्ष ये प्रश्न रखा जाता है तो आपका फोकस मेनली तीन चीजों के ऊपर जाना चाहिए। आइए देखते हैं सबसे पहली चीज, दैट इज अ कंपनी टू बी मींस कोई भी कंपनी या बॉडी कॉर्पोरेट। दूसरा इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, इट शुड नॉट बी इन इंडिया, द मेन फोकस इज आउटसाइड इंडिया। द थर्ड इज दैट इट हैज अ प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया। ज्यादा इंपॉर्टेंट वो है कि उसकी प्लेस ऑफ बिजनेस भी कहां होनी चाहिए, इंडिया में। एंड चौथी चीज, वो बिजनेस भी इंडिया में कंडक्ट करनी चाहिए। सो मेरे मुताबिक फ्रेंड्स तीन जो मुख्य चीज है, एक है इनकॉर्पोरेशन, दूसरी है प्लेस ऑफ बिजनेस, तीसरी है बिजनेस एक्टिविटी। ये तीनों तीन चीज जो है वो जो कंपनी बाहर से कर रही है, दैट्स हाउ वी डिफाइन इट एज अ फॉरेन कंपनी। नाउ लेट मी इलस्ट्रेट द सेम विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल। लेट अस टेक वन एग्जांपल इन विच देर इज वन कंपनी विच इज ऑफ जर्मनी, देर इज अनदर कंपनी विच इज ऑफ यूएसए, एंड द थर्ड कंपनी is of China. Now, the very first company, which is of Germany, right, is in all the three, as you understand, as one is of Germany, another is of USA, third is of China. All the three are incorporated outside India. Are incorporated outside India. So, mera prashn ab ye hai ki kya ye tino teen companies ke upar क्या इंडियन कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल होगा? देन द आंसर इज नो। सी फ्रेंड्स, जो प्रोविजंस हम पढ़ने जा रहे 379-393 वो कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है, वो एप्लीकेबल है फॉरेन कंपनी के ऊपर। सो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज ये डिसाइड करनी होगी कि जो कंपनी बाहर बनी है, ऑब्वियसली बाहर बनी हुई कंपनी क्या कहते हैं हम, दैट इट इज कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, कहने पर हर एक कंपनी जो इंडिया के बाहर बनी है वो फॉरेन कंपनी है, वो स्वाभाविक नहीं है। तो फॉरेन कंपनी है कि नहीं वो बाहर बनी हुई कंपनी, वो डिसाइड करने के लिए जैसे मैंने आपको कहा तीन पैरामीटर्स है, 1, 2, 3। तो लेट अस से अ जर्मन कंपनी विच इज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया बट इट वॉज नॉट हैविंग अ प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया, तो फिर वो हमारे लिए फॉरेन कंपनी नहीं है। वो कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया बेशक है पर वो फॉरेन कंपनी नहीं है। दूसरी कंपनी यूएसए की थी, वो यूएसए की कंपनी जो थी वो इंडिया के बाहर बनी थी और उसकी जगह भी इंडिया में थी और वो बिजनेस भी इंडिया में करती थी। एंड तीसरी जो चाइना वाली कंपनी थी उसकी भी जगह इंडिया में थी एंड वो इंडिया में बिजनेस करती थी और उस कंपनी के अंदर कुछ इंडियंस का शेयर होल्डिंग भी था। तो इन फ्रॉम दिस थ्री एग्जाम्पल्स वी कैन से दैट द वेरी फर्स्ट कंपनी दैट इज ऑफ जर्मनी कंपनी इज नॉट अ फॉरेन कंपनी। रीजन, इट डज नॉट हैव एनी प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया। बट द सेकेंड एंड द थर्ड कंपनी इज अ फॉरेन कंपनी। द रीजन, सेकेंड कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, हैविंग अ प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया, कंडक्ट बिजनेस एक्टिविटी ऑल्सो इन इंडिया। एंड थर्ड कंपनी विच वॉज अ चाइनीज कंपनी, अगेन बिकॉज ऑफ दोज थ्री रीजन्स, इन रिस्पेक्टिव ऑफ शेयर होल्डिंग, बिकॉज ऑफ दोज थ्री रीजन्स इट इज ट्रीटेड एज अ फॉरेन कंपनी। सो फ्रेंड्स, सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है डिसाइड करना कि इंडिया के बाहर जो कंपनी बनी है
क्या वो कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है या फिर वो एक फॉरेन कंपनी है. अगर वो फॉरेन कंपनी हो तो ये हम उसके लिए आगे बढ़ते हैं. नाउ फ्रेंड्स, व्हेन यू एनालाइज द पास्ट पेपर्स, यू एनालाइज वेरियस जजमेंट्स, देन आई ट्राई टू फाइंड आउट सर्टेन पॉइंट्स विच शुड बी टेकन नोटेड ऑफ. एंड द वेरी फर्स्ट ऑफ दैट इज विथ रिस्पेक्ट टू प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया. अब आप सोच रहे होगे कि क्या प्लेस ऑफ बिजनेस खुद का ही होना चाहिए या फिर एजेंट के माध्यम से हो गया तो चलेगा. देन द लॉ सेज प्लेस ऑफ बिजनेस खुद का हो तो भी चले, डायरेक्टली हुआ, एंड एजेंट का हो तो भी चले, ये इनडायरेक्टली हुआ. एंड आप बोलते हो सर प्लेस ऑफ बिजनेस में जगह होनी चाहिए, फिजिकल जगह होनी चाहिए कि हम ये जो लेक्चर देख रहे हो ऑनलाइन वैसी ऑनलाइन जगह हो तो पन चले. देन द लॉ सेज द प्लेस मे बी फिजिकल ऑल्सो और द प्लेस मे बी ऑनलाइन वर्चुअल इलेक्ट्रॉनिक मोड ऑल्सो. सो फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट टू फोकस इस प्लेस ऑफ बिजनेस ऑफ योर ओन और थ्रू योर एजेंट, और द प्लेस ऑफ बिजनेस मे बी फिजिकल साइट और द वर्चुअल वेबसाइट. एनीथिंग विल वर्क आउट. एंड व्हेन फ्रेंड्स, व्हेन वी आर इन द वर्ल्ड ऑफ वर्चुअलिज्म, व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज यू माइट थिंक दैट सर अगर ऐसा कहो कि यूएसए की कंपनी है, इंडिया में उसकी साइट चल रही है, पर सर उसका सर्वर तो यूएसए में ही है. तो फ्रेंड्स, लेट मी अगेन टेल यू, द लोकेशन ऑफ सर्वर इज एब्सोल्युटली इमटेरियल. उसके साथ कोई लेना देना हमें नहीं है. सर्वर कहीं पे भी हो एब्सोल्युटली चलेगा. सो फ्रेंड्स, ये खास ध्यान रखिए, इट इज फ्रीक्वेंटली आस्क्ड इन एग्जामिनेशन. द अनदर सेलियंट पॉइंट टू रिमेंबर इज विथ रिस्पेक्ट टू रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट. फ्रेंड्स, आप जानते ही होंगे रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट, जो हम अलाइड लॉ में सेबी में पढ़ते हैं कि अगर कोई कंपनी, थोड़ी देर के लिए हम डेविएट होते टॉपिक से, अगर कोई कंपनी इंडिया में एंड वो अगर अपना पब्लिक ऑफर लाना चाहती है तो फिर वो पब्लिक ऑफर लाते वक्त रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट को अपॉइंट करती है, जो शेयर्स को इश्यू करते वक्त रजिस्टर ऑफ कंपनीज को मेंटेन, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स को मेंटेन करते हैं, एंड फिर लगातार जब शेयर्स ट्रांसफर होते रहते तो उसको रजिस्टर को अपडेट करती है. एंड ये काम कंपनी जिसको देती है, जैसे कि कारवी, तो कारवी इज व्हाट, रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट. इस तरीके से अगर फॉरेन की कंपनी इंडिया में शेयर्स नहीं, आईडीआर इश्यू करना चाहती है, तब अगर वो इंडिया में रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट अपॉइंट करे तो फिर प्रश्न ये उठता है कि क्या वो रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट प्लेस ऑफ बिजनेस में गिना जाएगा. देन आप देख सकते हो फ्रेंड्स, सेक्शन 386 इज देयर विच सेज दैट रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट इज डीम्ड प्लेस ऑफ बिजनेस. सो दैट इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज प्लेस ऑफ बिजनेस. सो ये चीज भी आपको बहुत ही ध्यान में रखनी है. दूसरी चीज फ्रेंड्स, एट द एंड ऑफ दिस यू कैन से द डेफिनेशनल पार्ट एंड द सेलियंट फीचर्स वाले पार्ट के एंड में आप कह सकते हो कि फॉरेन कंपनी जो है उसके ऊपर सर अगर आप इंडियन कंपनीज एक लगाने जा रहे हो तो फिर वो या तो कंपनी होनी चाहिए या तो बॉडी कॉर्पोरेट होनी चाहिए, कुछ तो होना चाहिए, तो ही आप उसके ऊपर ये चीज अप्लाई कर सकते हो. तो फिर वेदर वो जो है वो कंपनी है या बॉडी कॉर्पोरेट है, ये पहले से बता दीजिए. तो फ्रेंड्स, लेट मी टेल यू कि ये कंपनी तो नहीं है. अब बोलते सर ऐसा क्यों, तो हम जानते हैं कंपनी की डेफिनेशन जो सेक्शन 2 सबसेक्शन 20 में कही गई है वो क्या कहती है. एनी एसोसिएशन ऑफ पर्सन, फाइन, फॉरेन कंपनी इज एन एसोसिएशन ऑफ पर्सन विच इज फॉर्म्ड एंड रजिस्टर्ड, फाइन सर, इट इज फॉर्म्ड ऑल्सो, इट इज रजिस्टर्ड ऑल्सो, अग्री. बट फोर वो लिखते हैं अंडर दी एक्ट, दी का मतलब इंडियन कंपनीज एक्ट और एनी अदर प्रीवियस लॉ फॉर टाइम बीइंग इन फोर्स. बस दिस इज अ पिन पॉइंटिंग पॉइंट. फॉरेन कंपनी जो है वो इंडियन कंपनीज एक्ट के मुताबिक नहीं बनी, एंड दैट्स द रीजन वो कंपनी नहीं है. तो फिर बचा क्या, दूसरा ऑप्शन है बॉडी कॉर्पोरेट. देन द लॉ सेज यस, दिस इज अ बॉडी कॉर्पोरेट डिफाइंड अंडर सेक्शन 2 सबसेक्शन 11. सो फ्रेंड्स, जब भी हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं हमें ध्यान रखना है, पहले तो हर एक बार बनी हुई कंपनी फॉरेन कंपनी नहीं होती, उसमें से कुछ कंपनी फॉरेन कंपनी होती है, एंड वो फॉरेन कंपनी जो है वो भी हमारे लिए क्या कहलाएगी, दैट इट इज अ बॉडी कॉर्पोरेट, एंड दैट्स हाउ वी मूव फर्दर. एंड लास्ट, जब भी फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि जब भी हम डिसाइड करना चाहते हैं कि जो कंपनी है वो फॉरेन कंपनी है कि नहीं, तो आपको तब बेशक ध्यान रखना चाहिए कि प्रमोटर्स जो है एंड उनका शेयर होल्डिंग जो है
वो एब्सोल्युटली कोई मायने नहीं रखता इस स्टेज पे ये डिसाइड करने के लिए कि कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया फॉरेन कंपनी है कि नहीं। हाँ, आगे जाते हुए हेल्प में आ सकता है, पर फिलहाल कोई बैरोमीटर रखता नहीं है, फिलहाल कोई इंपॉर्टेंस रखता नहीं है। सो फास्टली अगर हम एक रिकैप लें, राइट, तो क्या इंपॉर्टेंट है? बाहर बनी हुई कंपनी, सो प्लेस ऑफ बिजनेस भी क्या होनी चाहिए इंडिया में, बिजनेस एक्टिविटीज भी इंडिया में होनी चाहिए। एंड फिर हमने फ्रेंड्स फास्ट ये देखा था कि जब आप प्लेस ऑफ बिजनेस की बात करते हो तो खुद की हो तो भी चले, एजेंट की हो तो भी चले, फिर फिजिकली हो तो भी चले, एंड इलेक्ट्रॉनिकली हो तो भी चले। एंड जब इलेक्ट्रॉनिकली हो तो द लोकेशन ऑफ सर्वर इज एब्सोल्युटली इमटीरियल। फ्रेंड्स फिर फर्दर हमने ये भी देखा कि रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट जो होता है वो भी डीम्ड प्लेस ऑफ बिजनेस माना जाता है। फॉरेन कंपनी का स्टेटस क्या होगा? फॉरेन कंपनी कंपनी नहीं है, पर वो इंडियन कंपनीज एक्ट के मुताबिक एक बॉडी कॉर्पोरेट है। एंड जब हम डिसाइड करते हैं कि बाहर बनी हुई कंपनी कंपनी है कि नहीं, फॉरेन कंपनी है कि नहीं, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वी डोंट फोकस ईदर ऑन प्रमोटर्स नॉर ऑन द शेयर होल्डिंग। सो फ्रेंड्स विद दिस बेस लेट अस मूव टुवर्ड्स द वेरी फर्स्ट एग्जाम्पल ऑन द स्क्रीन। एज यू कैन सी इज हमें क्या करना है, मैं आपको एक दो सिचुएशंस बताऊंगा जिसके अंदर आपको डिसाइड करना है कि एग्जाम में अगर ये पूछा गया हो तो क्या आप उसके उत्तर में दोगे कि वेदर इट्स अ फॉरेन कंपनी या नॉट। लेट्स सी द वेरी फर्स्ट केस, अ कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया हैविंग अ शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस इन इंडिया। जब ये प्रश्न आपको पूछा जाता है तो आपके दिमाग में कोई भी विचलित करने वाली चीज नहीं आनी चाहिए, दो ही चीज आनी चाहिए। आपको डिसाइड करना है कि क्या वो कंपनी इंडिया के बाहर बनी है, हाँ, दूसरा क्या उसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में। तो एक बार आपको लग भी सकता है कि सर यहां कहां प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, पर फिर मैं आपको याद दिला दूं सेक्शन 386 क्या था। तो 386 आपको यह कहता था कि आपकी शेयर ट्रांसफर एजेंट की ऑफिस भी प्लेस ऑफ बिजनेस माना जाता है। एंड दैट्स द रीजन हियर यू कैन से दैट बोथ द थिंग्स आर इन इंडिया, एंड दैट्स द रीजन दिस कंपनी इज ट्रीटेड एज व्हाट, एज अ फॉरेन। सो फ्रेंड्स आप आंसर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। मेन क्रक्स क्या है इस एग्जाम्पल का, देन इट इज रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट इज डीम्ड प्लेस ऑफ बिजनेस, या फिर आप कह सकते हो प्लेस ऑफ बिजनेस इंक्लूड्स शेयर ट्रांसफर और रजिस्ट्रेशन ऑफिस, दैट इज सेक्शन 386। दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ इंडियन सिटीजन ने सिंगापुर में कंपनी बनाई है फॉर कैरिंग ऑन बिजनेस देयर। अब प्रश्न यह है कि क्या वो कंपनी इंडिया के बाहर बनी है, हाँ। दूसरा प्रश्न यह है कि क्या उसकी कोई जगह इंडिया में, तो उसका कोई उल्लेख क्वेश्चन में नहीं किया गया। पर आप बोलो सर सर इंडियन सिटीजन ने बनाई है तो सर यह फॉरेन कंपनी हुई ना इंडिया के एंगल से। देन लेट मी टेल यू, मैंने आपको पहले भी कहा था कि जब भी आप डिसाइड करना चाहते हो आपको दो ही चीज ध्यान में लेनी है। सबसे पहली चीज कौन सी थी कि कंपनी इंडिया के बाहर बनी है कि नहीं, एंड दूसरी चीज कौन सी थी जगह इंडिया में होनी चाहिए। और मैंने तब आपको बहुत स्पेसिफिकली बहुत कैटेगरीली बहुत फोकस करके कहा था कि प्रमोटर्स कौन है, शेयर होल्डिंग किसका है, वो हमारे लिए कोई मायने रखते नहीं है। एंड दैट्स रीजन फ्रेंड्स द आंसर विल बी दो दिस कंपनी वॉज इनकॉर्पोरेटेड इन सिंगापुर, दो द कंपनी वॉज इनकॉर्पोरेटेड बाय Indian citizens, this company is not treated as a foreign company because uski jagah ya uski business activity India mein nahi hai. So friends, aap dekh sakte ho screen ke upar uska answer. So this are the two practicals jiske madhyam se main batana chahta hu aapko ki kis prakar ke questions exam mein puche jate hain. Now friends, when you see सेक्शन 2 सबसेक्शन 42, देन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो ध्यान में आती है वो है डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मोड। ये पार्ट को इंसर्ट करके उन्होंने बाहर से ऑपरेट करने वाली कंपनीज जो अलग अलग माध्यम से ऑपरेट करती थी, फिर वो क्यों ना टेली मार्केटिंग हो, वो क्यों ना टेली कम्युनिकेशन हो, वो क्यों ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, इंक्लूडिंग उन्होंने टेलीमेडिसिन को भी क्या कर लिया है, कवर कर लिया है। तो आइए एक नजरिया डालते हैं कि क्या कौन सी बातें आती है यहां पे। तो जैसे आप देख सकते हो कि कैरिड आउट इलेक्ट्रॉनिकली बेस्ड वेदर मेन सर्वर इज इंस्टॉल्ड इन इंडिया और नॉट, इसका मतलब
सर्वर का लोकेशन कोई भी जगह पे हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट नॉट लिमिटेड टू, मीन्स ये एक्सप्लेनेशन से वो लोग सिर्फ एक एग्जाम्पल, एक बहुत बढ़िया डेफिनेशन देना चाहते हैं, बी टू बी, बी टू सी, डेटा इंटरचेंज, ऑल द ट्रांजेक्शन्स आर ऑलमोस्ट कवर्ड, रिलेटिंग टू डिपोजिट्स, रिलेटिंग टू वेब बेस्ड मार्केटिंग, रिलेटिंग टू डेटाबेस सर्विसेज, रिलेटेड टू सप्लाई चेन मैनेजमेंट, आप कह सकते हो रिलेटेड टू ऑनलाइन सर्विसेज, टेलीकम्यूटिंग, टेलीमेडिसिन, एजुकेशन जो आप अभी ले रहे हो ऑनलाइन, ऑल दिस, ऑल डेटा कम्युनिकेशन सर्विस, एवरीथिंग इज कवर्ड। एंड कोई भी माध्यम से हो, फिर हो ईमेल के माध्यम से हो, मोबाइल डिवाइसेस के माध्यम से हो, सोशल मीडिया हो, क्लाउड कंप्यूटिंग हो, कोई भी तरीके से हो, एवरीथिंग इज कवर्ड। सो फ्रेंड्स, नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दैट इलेक्ट्रॉनिक मोड, लेट अस टेक वन अनदर एग्जाम्पल। एज यू कैन सी, रॉबर्टसन लिमिटेड इज अ कंपनी इनकॉर्पोरेटेड इन थाईलैंड। थोड़ा नाम मन विचलित करे वैसा है, पर फिर भी कोई बात नहीं। Although it has no place of business established in India, yet it is doing online business through telemarketing in India. Whether it will be treated as a foreign company under the Companies Act 2013, explain. Friends, यहाँ focus करने वाली तीन चीजें Thailand में बनी है, India में कोई जगह नहीं है, but telemarketing के through वो business कर रही है। तो in that situation, friends, I would say that we have seen this definition. See, so considering this, we can say that telemarketing ke through agar wo business kar rahi hai, business activity to kar rahi hai, to bhi it is considered as a electronic mode, and kyunki wo India ke bahar bani hai and telemarketing ke dwara business kar rahi hai, it will be treated as a foreign company. So friends, ye kuch cheezon ko mila jula ke humne ye dekha abhi tak ki ek bahar bani hui company कब कंपनी इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया ही रहेगी या फॉरेन कंपनी भी बनेगी। तो आप कह सकते हो ऑल फॉरेन कंपनीज आर कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, बट ऑल कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया मे और नवंबर, नहीं नहीं, मे और मे नॉट बी व्हाट अ फॉरेन कंपनी। सो एक टेस्टिंग पैरामीटर्स होगा, फर्स्ट इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, सेकेंड हैविंग अ प्लेस ऑफ बिजनेस and business activity in India. This needs to be noted. Now friends, प्रश्न ये उठता है कि चलो मान लो हमने देख लिया कि भाई बाहर बनी हुई कंपनी जो है वो इंडियन कंपनीज एक्ट के मुताबिक फॉरेन कंपनी है कि नहीं। पर फिर ये प्रश्न आता है कि क्या हर एक फॉरेन कंपनी के ऊपर इंडियन कंपनीज एक्ट के प्रोविजन एप्लीकेबल हो गए? नो। तो एक दूसरा चेकिंग बैरोमीटर ये है कि एक बार 242 का टेस्ट एप्लीकेबल हो जाए, उसके बाद दूसरा एक टेस्ट हमें एप्लीकेबल करना है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, सेक्शन 379 का। जो सेक्शन 379 ये कहता है कि अगर फॉरेन कंपनी 379 को भी कंप्लाई करे, तो वो जो फॉरेन कंपनी जो उस के बिजनेस एक्टिविटीज में से जो बिजनेस इंडिया में कर रही है उसके रिलेटेड चैप्टर 22 विल बी एप्लीकेबल। एंड उसके लिए कंडीशन इज उस कंपनी के अंदर मिनिमम 50%, नॉर्मली क्या होता है फ्रेंड्स, नॉर्मली 51% का बैरोमीटर होता है, पर यहां पे कितने परसेंटेज है? 50%। मिनिमम 50% इज किसका 50%? तो दे से पेड अप शेयर कैपिटल, and paid up share capital includes equity, preference, and it may be partly equity, partly preference, is held by Indian citizen or citizens, or is held by one or more body corporate or body corporates, or it is held by Indian citizens and body corporate together. So hum itna keh sakte hai ki agar koi company foreign company hai, दूसरा उसके अंदर मिनिमम 50% शेयर होल्डिंग किसके द्वारा हेल्ड है? इंडियन सिटीजन्स, सिटीजन या सिटीजन्स, इंडियन बॉडी कॉर्पोरेट या बॉडी कॉर्पोरेट्स, या जॉइंटली सम बाय इंडियन सिटीजन सम बाय बॉडी कॉर्पोरेट, कुल मिला के कितना होना चाहिए? 50% होना चाहिए। अगर यह क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है तो फिर उस फॉरेन कंपनी के ऊपर इंडियन कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस एप्लीकेबल हो जाएंगे। एंड कुछ कुछ प्रोविजंस को तो देख के आपको ऐसा लगेगा कि एज इन हम उस फॉरेन कंपनी को इंडियन कंपनी ही ट्रीट कर। सो फ्रेंड्स, हमने देखा
कि कोई भी फॉरेन कंपनी हो, एक सेक्शन 380 का अगर एक समरी ले ले, तो कोई भी फॉरेन कंपनी हो उसे इंडिया में इनकॉर्पोरेशन या रजिस्ट्रेशन करवाना होगा. और उसे कौन सा फॉर्म भरना होगा, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो फॉर्म FC-1. उसे कुछ डॉक्यूमेंट्स अटैच करने होंगे, उसे तीन प्रकार के डॉक्यूमेंट, एंटिटी रिलेटेड, इंसान रिलेटेड, अप्रूवल रिलेटेड. 30 डेज ऑफ एस्टैब्लिशमेंट में करना होगा. एंड फीस कौन सी बनी होगी, कंपनीज रजिस्ट्रेशन ऑफिस एंड फीस रूल्स 2014 वाली बनी होगी. फर्दर फ्रेंड्स एक और सेक्शन हम देखते हैं, सेक्शन 382, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स. अब फ्रेंड्स आप जानते हो कि इंडिया में कोई कंपनी अगर हो तो वो कंपनी क्या करती है, अपने सारे कॉन्स्पिक्यूअस इंपॉर्टेंट प्लेसेस एंड कम्युनिकेशंस में हमेशा अपना नाम लिखती है. कंपनी अपने नाम से जानी जाती है. उसी तरीके से जो फॉरेन कंपनी है उसे भी कंपल्सरीली इंडिया में कुछ चीजों को डिस्प्ले करना होगा, कुछ चीजों को एग्जिबिट करना होगा, कुछ चीजों को बताना होगा. एंड उसको मैंने तीन पार्ट में ब्रेक किया है, क्या बताना होगा, कहां बताना होगा एंड कैसे बताना होगा. तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं कि इन फॉरेन कंपनी को इंडिया में क्या बताना होगा, व्हाट टू डिस्प्ले. तो सबसे पहले उनका नाम, दूसरा वो कौन से देश के द्वारा इनकॉर्पोरेटेड है, एंड तीसरा जो आप देख सकते हो कि उनके जो मेंबर्स है उनकी लायबिलिटी लिमिटेड है. सो मेनली तीन चीजें. सबसे पहली चीज क्या, उस कंपनी का नाम. दूसरी चीज क्या, वो कहां बनी है. तीसरी चीज क्या, कि वो उसकी लायबिलिटी लिमिटेड है. नॉर्मली इंडियन कंपनी में क्या होता है, उसके नाम से पता चल जाता है. एंड फॉर एग्जाम्पल सोचो कि मैं कहां बना हूं. फॉर एग्जाम्पल मैं इंडियन हूं, तो क्या मैं सबसे बोलता हूं, ऐसा बोलता हूं, हाय आई एम फेनिल शाह, आई एम एन इंडियन. हाय आई एम फेनिल शाह, आई एम एन इंडियन. नो, when I say I'm Fenil Shah, it's deemed that I'm Indian. But let us assume that if I belong to USA, then I'll say, hi, I'm Fenil Shah, I am from USA. That's how foreign company ko apne naam ke saath apne desh ki information bhi deni hogi and limited liability ke baare mein bhi batana hoga. Dusra prashna ye uthta hai ki ye kahan disclose karna hoga? To या कैसे डिस्क्लोज करना होगा, तो ये इंग्लिश कैरेक्टर्स में डिस्प्ले करना होगा. एंड दूसरा लोकल लैंग्वेज में, यानी कि फॉर एग्जांपल कोई यूएसए की कंपनी की प्लेस ऑफ बिजनेस अगर अहमदाबाद में हो तो इंग्लिश एंड गुजराती एंड वो भी लेजिबल लैंग फॉन्ट्स में डिस्प्ले करना होगा. प्लस ये कहां पर डिस्प्ले करना होगा, तो सारे प्लेस ऑफ बिजनेस एंड इंपॉर्टेंट जगहों के बाहर. एंड दूसरा सारे जो इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन है वहां पर यह डिस्प्ले करना होगा.